हेलो दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि जो बाइक होती है उसके पार्ट्स में अंदर क्या क्या होता है। आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे ऐसे ही कुछ फैक्ट्स के बारे में। जैसे आप देख रहे हैं सॉकर के अंदर देखिए कुछ स्प्रिंग नुमा स्ट्रक्चर होता है और कुछ फ्लूइड इसमें भरा होता है। इसके बाद अगर इंजन की बात करें तो इंजन में एक नेटवर्क होता है पाइप्स का, इसके साथ में कुछ यहाँ पे चेन्स होती हैं और इसके माध्यम से टैंक अगर आप देखें तो एक इस पे एक ऐसा इंडिकेटर होता है जिसके माध्यम से पता चलता है कि टैंक भरा है या खाली है। इसके बाद अगर बात करें साइलेंसर की तो साइलेंसर के अंदर भी एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जाली नुमा स्ट्रक्चर, जिसके माध्यम से जो धुआं होता है वो बाहर निकलता है। और इसी तरह से एक्साइटिंग वीडियो के लिए आप जुड़े रहे हमारे यूट्यूब चैनल पर।